फोटो में दिख रहे जैसे अगर आपको भी लगता है कि ये पंछी है तो आप बिल्कुल गलत हो, क्योंकि ये कोई पंछी नहीं बल्कि एक फूल की गुठली है। अगर आपको अभी भी भरोसा नहीं हो रहा तो ये देखो, ये फूल पूरी तरह से खिलने के बाद कुछ ऐसा दिखाई देता है। पंछी जैसे दिखने वाले इस फूल का नाम यूलान मैग्नोलिया है और इस अजीबोगरीब दिखने वाले फूल को सिर्फ चाइना के मंदिरों में उगाया जाता है, क्योंकि चाइना के लोगों का मानना है कि ये फूल शुद्धता का प्रतीक है। लेकिन मैंने तो सुना है चाइना के लोग कुछ भी खा लेते हैं, क्या ये लोग इस फूल को भी खाते होंगे? पर मुझे इसमें थोड़ा सा डाउट लगता है। यार रहने दो, हमें क्या वो कुछ भी खा ले। आप अपने फूल जैसे नाजुक हाथों से एक लाइक एंड एक सब्सक्राइब प्यार से कर दो।